भाई आज मैं गया था अपनी फॉर्च्यूनर का फुटरेस्ट ठीक करवाने के लिए। ये डैमेज हो गया था तो ये ना बाहर आ गया था। तो अब मैं गया भाई कलाकार के पास, तो इन्होंने ये गैस वेल्डिंग की यहाँ पे। इनका काम था गैस वेल्डिंग करने का, बम्पर वगैरह ये रिपेयर करते हैं। तो मैं इनके पास गया, मैंने इन्हें बोला कि भाई ये रिपेयर कर दो। तो भाई इन्होंने ऐसा नया बना दिया ना इसको। अब आगे देखना, जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा ना भाई, ये लग ही नहीं रहा कि ये नया जैसा हो गया। एकदम इन्होंने रीहीट करके इसको चिपका के गैस वेल्डिंग करके इन्होंने पूरा नया बना दिया भाई। 1% भी डाउट नहीं हो रहा ये रिपेयर है। भाई बहुत कलाकार लोग हैं इस दुनिया में भाई, जैसे